दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम आपसे रूबरू करवाएंगे आप ही के नाम से जुड़ी और आप ही की राशि से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। तो आज हमारा आज की जो राशि है जिसके बारे में हम बताने जा रहे हैं वो राशि है तुला राशि। आपके फ्रेंड सर्कल में, फैमिली में या फिर आप खुद का अगर नाम आपकी राशि तुला राशि है तो आपके लिए ये वीडियो है और आप इसमें जान सकते हैं कि आपका स्वभाव कैसा है और आपके लिए कौन सा कलर, कौन सा दिन आपके लिए शुभ है। तो दोस्तों तुला राशि का जो तत्व है वो वायु तत्व है, यानी वो इंडिपेंडेंट और फ्रेंडली पर रहना पसंद करते हैं। गुणवत्ता उनका मूल है। रंग उनके लिए जो शुभ है वो है नीला और हरा। शुक्रवार दिन इनके लिए शुभ रहता है और स्वामी उनका है शुक्र ग्रह। सबसे बड़ी समग्र संगतता जो है वो मिथुन और कुंभ के साथ इनकी होती है। विवाह और भागीदारी के लिए उत्तम इनके लिए मेष राशि होती है। भाग्य इनका है 6, 15, 24, 33, 42, 51 और 60। तिथि सीमा है 23 सितंबर से 22 अक्टूबर। तो ये तो इनके गुण और इनका जो तत्व है, रंग इनके लिए कौन सा होता है हो गया। अब बात करते हैं कि इनके गुणों के बारे में कि आखिर इन्हें क्या पसंद होता है और क्या ना पसंद, क्या उनकी पॉजिटिव पॉइंट होते हैं और क्या इनके नेगेटिव पॉइंट। तो तुला राशि के लोग जो होते हैं वो सहकारी, राजनयिक, विनीत, निष्पक्ष और सामाजिक प्रकार के होते हैं। लेकिन इनके साथ ही इनके कुछ अवगुण भी होते हैं, जैसे कि वो अनिश्चित होते हैं, किसी चीज़ को लेकर निश्चित नहीं हो पाते हैं, टकराव से बचते हैं, शिकायत करते हैं और आत्म करुणा से भरे होते हैं और ये इनके लिए नेगेटिव पॉइंट होता है। अब बात करते हैं इनको क्या पसंद है। तो इनको सद्भाव, नम्रता, अन्य लोगों के साथ साझा करना और खुला माहौल इनको बहुत पसंद होता है। लेकिन जो चीज़ें नापसंद होती हैं वो है हिंसा, अन्याय, अनुरूपता और बातूनीपन। ये इन लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं होता है। तुला राशि में पैदा हुए लोग शांतिपूर्ण और निष्पक्ष होते हैं। उन्हें अकेले रहने से घृणा है। भागीदारी